Hello students and welcome back to my channel. So students, today we're going to discuss chapter number 8 of a class 8 science, that is cell structure and functions. So we'll start with the exercises first. So question number 1 is, indicate whether the following statements are true or false. So all total you have 4 statements. So let's see one by one. Unicellular organisms have one celled body. So the given statement is correct because uni means one. तो जैसे अभी मैंने बताया कि unicellular organisms का क्या मतलब होता है, uni का मतलब ही होता है one, that is single. So जो unicellular organisms हैं, they are made up of only one cell that carries out all the functions needed by the organism. But multicellular भी आपको जानना चाहिए, that is आपको comparison जानना चाहिए between unicellular and multicellular. So multi आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, it consists of more than one. So multicellular organisms क्या करते हैं, they use many different cells to function. Now जो unicellular organisms है उसके examples including like bacteria, protist, yeast, ये सब क्या है, unicellular organism, यानी वैसा organism which is made up of only one cell. Next is a part B. Muscle cells are branched. The given statement is false because muscle cells are unbranched by nature. The basic living unit of an organism is an organ. तो यहाँ पे क्या बोला, जो basic living unit of organism का ये organ है. The given statement is false because cell है इसका correct answer, because we know that cell is the basic structural and functional unit of life and all living things are composed of one or more cells. जैसे just हमने अभी discuss किया था, एक होता है आपका unicellular और एक होता है multicellular. That is unicellular means it comprises of single cell and multicellular means it comprises of many cells, that is more than one. Amoeba has irregular shape. The given statement is correct because we know that the shape of the amoeba appears to be irregular, that is unlike other organisms it does not have definite shape. So next is a question number 2. Make a sketch of the human nerve cell. What function do nerve cells perform? Very important. So here you can see this is the diagram of a nerve cell. Ye kya hai aapka, this part is your nucleus jo center pe hota hai. Then this is your dendrite. This part is called cell body. Then this is your axon and this part is called nerve ending. So ये diagram बहुत ही important है, आपको अच्छे से याद करना है. Now let's see the answer. The nerve cell receives and transfers messages, thereby helping to control and coordinate the working of different parts of the body. तो हमारा जो नर्वस सिस्टम है, इट इज़ मेड अप ऑफ स्पेशलाइज सेल विच इज़ कॉल्ड न्यूरॉन्स. न्यूरॉन्स यानी नर्व सेल. तो दे आर द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल एलिमेंट दैट हेल्प इन द कोऑर्डिनेशन ऑफ द बॉडी एक्टिविटीज. तो नर्व सेल क्या करता है, इट टेक मैसेजेस फ्रॉम द ब्रेन एंड सेंड इट टू बॉडी पार्ट्स. एंड थ्रू द नर्व सेल्स क्या होता है, ब्रेन करता है कंट्रोल सारे बॉडी पार्ट्स को. So next is a question number 3. Write short notes on the following: cytoplasm, nucleus of a cell. So first is your cytoplasm. The jelly-like substance between the nucleus and the cell membrane is called cytoplasm. Various cell organelles like ribosomes, mitochondria are suspended inside cytoplasm. It helps exchange and storage of substances among cell organelles. Most of the metabolic activities occur inside cytoplasm. So cytoplasm kya hai? Let's understand this by looking at the diagram first. So yahan pe aapko dikh raha hoga, this is your cytoplasm. To cytoplasm ka location hum kaise janenge? Cytoplasm dekho ek aisa fluid hai jo rehta hai between your nucleus and cell membrane. Theek hai? To ye hai aapka cytoplasm. So now let's read out. The jelly-like substance between the nucleus and the cell membrane is called cytoplasm. तो cytoplasm क्या है, बहुत ही important है. देखो एक jelly-like substance होता है, यानी ये एक fluid है जो कहाँ पर रहता है, between nucleus and cell membrane. Now इसके अंदर बहुत सारे जो cells है वो suspended होते हैं, जैसे
आपका क्या क्या है, देखो राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, ये सब क्या है, साइटोप्लाज्म्स के अंदर होते हैं। इट हेल्प्स एक्सचेंज एंड स्टोरेज ऑफ सब्सटेंसेस एमोंग सेल ऑर्गेनिलीज एंड जो मोस्ट ऑफ द मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है वो भी कहाँ पे होता है, इनसाइड द साइटोप्लाज्म। सो पार्ट बी इज न्यूक्लियस ऑफ अ सेल। द सेंट्रल डेंस राउंड बॉडी इन द सेंटर इज कॉल्ड द न्यूक्लियस। इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ द लिविंग सेल। इट इज़ जनरली स्फेरिकल एंड लोकेटेड इन द सेंटर ऑफ द सेल। इट कैन बी स्टेन एंड सीन ईजिली विद द हेल्प ऑफ ए माइक्रोस्कोप। न्यूक्लियस इज सेपरेटेड फ्रॉम द साइटोप्लाज्म बाई ए मेम्ब्रेन कॉल्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। दिस मेम्ब्रेन इज ऑल्सो पोरस एंड अलाउज द मूवमेंट ऑफ मेटेरियल बिटवीन द साइटोप्लाज्म एंड द इनसाइड ऑफ द न्यूक्लियस। ए स्मॉलर स्फेरिकल बॉडी इन द न्यूक्लियस इज कॉल्ड न्यूक्लियोलस। Nucleus also contains thread-like structure called chromosomes. These carry genes and help in inheritance or transfer of characters from the parents to the offspring. तो nucleus क्या है? Nucleus एक spherical structure है जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा and it is generally present at the center of the cell. ये आपको दिख रहा होगा दोनों के ठीक center पे है। जो न्यूक्लियस है वो कैसा होता है, यूजुअली सेपरेटेड होता है साइटोप्लाज्म से एक मेम्ब्रेन के थ्रू में एंड इस मेम्ब्रेन को बोला जाता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। एंड न्यूक्लियस के अंदर एक स्मॉलर स्फेरिकल बॉडी है, दिस इज योर न्यूक्लियोलस। सो व्हाट इज न्यूक्लियस? द सेंट्रल डेंस राउंड बॉडी इन द सेंटर इज कॉल्ड द न्यूक्लियस। इट इज एन इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ द लिविंग सेल। तो न्यूक्लियस क्या है, जस्ट अभी हमने डिस्कस किया, ये क्या एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर है जो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, मेनली एट द सेंटर ऑफ अ सेल। इट कैन बी स्टेन्ड एंड सीन ईजिली विद द हेल्प ऑफ ए माइक्रोस्कोप। हम लोग क्या कर सकते हैं, माइक्रोस्कोप के थ्रू में बहुत ही ईजिली न्यूक्लियस को हम लोग स्टेन करके देख सकते हैं। न्यूक्लियस इज सेपरेटेड फ्रॉम द साइटोप्लाज्म बाई ए मेम्ब्रेन कॉल्ड द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अभी जस्ट हमने डायग्राम देखा था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है, न्यूक्लियस सेपरेटेड है साइटोप्लाज्म से एक मेम्ब्रेन के थ्रू में, उस मेम्ब्रेन को बोला जाता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। दिस मेम्ब्रेन इज ऑल्सो पोरस एंड अलाउज द मूवमेंट ऑफ मटेरियल्स बिटवीन द साइटोप्लाज्म एंड द इनसाइड ऑफ द न्यूक्लियस। ये है इसका फंक्शन। ए स्मॉलर स्फेरिकल बॉडी इन द न्यूक्लियस इज कॉल्ड द न्यूक्लियोलस। जैसे अभी हमने डायग्राम में देखा था न्यूक्लियोलस। नाउ देखो न्यूक्लियस का मेजर फंक्शन क्या है, न्यूक्लियस कंटेन्स थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है आपका क्रोमोसोम्स। नाउ क्रोमोसोम्स का क्या फंक्शन है, क्रोमोसोम्स जीन्स को कैरी करता है, ठीक है। क्रोमोसोम्स क्या करता है, जीन्स को कैरी करता है एंड हेल्प इन इनहेरिटेंस और ट्रांसफर ऑफ कैरेक्टर्स फ्रॉम द पेरेंट्स टू द ऑफस्प्रिंग। कैरेक्टर्स ट्रांसफर होता है पेरेंट्स से अपने बच्चों की ओर, दैट इज ऑफस्प्रिंग। सो नेक्स्ट इज अ क्वेश्चन नंबर 4, विच पार्ट ऑफ द सेल कंटेन्स ऑर्गेनेलिस, यानी सेल के कौन से पार्ट में ऑर्गेनेलिस यानी कॉम्पोनेंट्स प्रेजेंट होता है। सो ये जस्ट अभी हमने देखा था, इसका आंसर है आपका साइटोप्लाज्म, जो हमने देखा था आपका डायग्राम में भी, डायग्राम के थ्रू हम समझे थे ये। सो साइटोप्लाज्म क्या है, साइटोप्लाज्म जेलेटिनस फ्लूइड इनसाइड अ सेल कंटेन्स वेरियस ऑर्गेनेलिस लाइक माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडीज, राइबोसोम्स एसेट्रा। सो नेक्स्ट इज अ क्वेश्चन नंबर 5, मेक स्केचेस ऑफ एनिमल एंड प्लांट सेल्स, स्टेट 3 डिफरेंसेस बिटवीन देम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप हेडिंग दोगे प्लांट सेल एनिमल सेल। फर्स्ट आपका पार्ट है सेल वॉल। प्लांट सेल में सेल वॉल इज प्रेजेंट बट इन द केस ऑफ एनिमल सेल इट इज एब्सेंट। नेक्स्ट इज योर सेंट्रोसोम, यानी जो ऑर्गेनेलिस सेल के इनसाइड में होता है, तो प्लांट सेल में एब्सेंट होता है बट एनिमल सेल में इट इज़ प्रेजेंट एंड इट हेल्प्स इन सेल डिवीजन। नेक्स्ट इज प्लास्टिड, सो प्लास्टिड इज प्रेजेंट इन प्लांट सेल्स बट एब्सेंट इन एनिमल सेल। एंड द लास्ट वन इज योर वैक्यूल। तो प्लांट सेल का वैक्यूल कैसा होता है, लार्ज होता है, एंड एनिमल सेल का वैक्यूल होता है स्मॉल, वैक्यूल और एब्सेंट। सो दिस इज द डायग्राम, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा प्लांट सेल एंड एनिमल सेल। सबसे नीचे है आपका साइटोप्लाज्म जो बोथ प्लांट सेल एज वेल एज एनिमल सेल में प्रेजेंट है। तो साइटोप्लाज्म क्या, जस्ट अभी हमने डिस्कस किया था, ये एक फ्लूइड है जो कहाँ पे रहता है, बिटवीन प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड न्यूक्लियस। ठीक इसके ऊपर आपको दिख रहा होगा न्यूक्लियस।
न्यूक्लियस क्या है, एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है जो जनरली प्रेजेंट होता है एट द सेंटर ऑफ द सेल, जो आपका बोथ प्लांट सेल एज वेल एज एनिमल सेल में प्रेजेंट है। बट यहाँ पे आपको जैसे दिख रहा होगा प्लांट सेल में जो न्यूक्लियस है वो एकदम सेंटर पे नहीं है, बिकॉज यहाँ पे जो वैक्यूल का साइज़ है वो काफ़ी लार्ज होता है एज कम्पेयर टू एनिमल सेल, एंड दैट इज़ वाई जो न्यूक्लियस है वो थोड़ा सा साइड पे है। ठीक इसके ऊपर आपको दिख रहा होगा वैक्यूल, वैक्यूल जस्ट मैंने जैसे आपको बोला प्लांट सेल में जो वैक्यूल है वो काफ़ी लार्ज होता है, बट इन द केस ऑफ एनिमल सेल ये स्मॉल होता है या फिर एब्सेंट भी होता है। नेक्स्ट इज योर सेल मेम्ब्रेन। तो सेल मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट बोथ इन प्लांट सेल एज वेल एज इन एनिमल सेल। यहाँ पे एक और एडिशनल नॉलेज आपको होना चाहिए, इन द केस ऑफ प्लांट सेल्स क्या होता है, अलॉन्ग विद सेल मेम्ब्रेन सेल वॉल भी प्रेजेंट होता है जो आपका एनिमल सेल में एब्सेंट होता है। सो व्हाई डू प्लांट सेल्स हैव सेल वॉल्स, हैव यू एवर वंडर्ड? नाउ जो प्लांट सेल्स हैं इट रिक्वायर्ड सेल वॉल बिकॉज इट नीड्स प्रोटेक्शन अगेंस्ट वेरिएशंस इन टेम्परेचर, हाई विंड स्पीड, एटमोस्फेरिक मॉइस्चर। इसी के वजह से प्लांट सेल में एडिशनल आपका सेल वॉल प्रेजेंट होता है।